हेलो दोस्तों, तो देखिए आज हमारे पास ये 5 टॉयस है। पहला है ऑटो रिक्शा, दूसरा छोटा ट्रक, तीसरी फॉर्च्यूनर, चौथा बड़ा ट्रक, पांचवी ये ऑफ रोडिंग वाली बाइक। तो दोस्तों हम इनको एक एक करके ले चलते हैं आगे की ओर। तो पहले हम उठाएंगे किसको? इसको। पहले हम इसको उठाएंगे दोस्तों। दोस्तों हम दूसरा ले चलेंगे इस ट्रक को, और आगे रास्ता बंद है इसलिए हमने उसको बीच में खड़ा कर दिया है। दूसरा हमारा ये ट्रक है। तो दोस्तों यहाँ पर जाम लग रहा है तो हमने दोनों को यहाँ पे खड़ा कर दिया, बाद में निकालेंगे। दोस्तों तीसरी है ये हमारी फॉर्च्यूनर कार, इसको ले चलते हैं अब। देखिए ये भी आ चुकी है दोस्तों, ये 3 हो गए। यहाँ पे जाम लग रहा है तो हमने इसको भी यहाँ पे खड़ा कर दिया। अब हमारी बारी है इस छोटे वाले ट्रक की। अब हम इसको ले चलते हैं। आ चुका है दोस्तों, ये 4 हो चुके हैं। यहाँ पे जाम लग रहा था, हमने इसको भी यहाँ पे खड़ा कर दिया। तो दोस्तों अब हम ले चलते इस ऑटो रिक्शे को। ये पहुंच गया दोस्तों। हमारी 5 टॉयस हो चुके हैं, ये देखिए ये 5 हो चुके हैं। अब आगे का रास्ता खुलेगा जब, ये देखो दोस्तों ये फाटक बंद है यहाँ पे। ये फाटक खुलने के बाद हम इनको आगे ले चलेंगे। चुकी है हम इनको आगे ले, दोस्तों ये फाटक खुल चुकी है, हम इनको आगे ले चल रहे। ये देखिए दोस्तों, ये घूम के सीधा खड़ा हो चुका है दोस्तों, देखिए। तो दोस्तों ये दोनों खड़े हो चुके हैं। अब हमारी बारी है इस फॉर्च्यूनर कार की, इसको ले चलते हैं धीरे धीरे धीरे। ये आ चुकी है इनके पास, ये भी खड़ी हो चुकी है दोस्तों। 3 हो गए, 3 टॉयस हो गए हमारे। अब हमारा छोटा वाला ट्रक ये आ रहा है दोस्तों। ये आ चुका है दोस्तों, ये भी खड़ा हो चुका है दोस्तों। 4 हो गए। हमारा छोटा ऑटो रिक्शे की बारी दोस्तों। ये भी चल रहा है दोस्तों।
ये भी आके खड़ा हो चुका है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलेंगे अगली नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।